अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं, फिट फाट हैं? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक होंगे, फिट होंगे, अपनी ज़िंदगी की खुशियों में मसरूफ़ होंगे। दोस्तों, इस वक्त मैं मौजूद हूँ मलकंड एरिया पे, जो बहुत खूबसूरत इलाका है यहाँ का, ठीक है। और यहाँ पे मतलब सरसब्ज़ पहाड़ मौजूद है हर तरफ, मतलब खूबसूरत मौसम भी है, अच्छी मतलब ठंडी ठंडी हवा भी यहाँ पे चलती है, ठीक है। तो दोस्तों, आज एक नई वीडियो और एक नए दिन के साथ आप लोगों के सामने मैं हाज़िर हुआ हूँ। तो वीडियो को प्लीज़ पूरी देख लीजिएगा और वीडियो को लाइक Hey करें, there. शेयर करें, और चैनल को जिसने Subscribe to my सब्सक्राइब channel नहीं किया हो तो and प्लीज़ also वो press बेल this आइकन को bell दबाकर icon. चैनल को भी सब्सक्राइब करें। अच्छा जी, आगे हम जाते हैं। आप लोगों के साथ शेयर करते हैं कि मतलब बहुत से लोग यहाँ पे आते हैं, ठीक है, सैर सयाहत के लिए। और इस वक्त में यहाँ पे यही जगह है, मलकंड टनल जिसे कहते हैं, ये वो जगह है। तो मतलब दोस्तों, जिसको भी यहाँ का नज़ारे वगैरह देखना हो तो वो आप लोग आ भी सकते हैं, ठीक है जी। और ये जगह भी एंजॉय कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ से मतलब जो भी लोग यहाँ पे आते हैं तो काफ़ी एंजॉय करते हैं लोग, यहाँ ये एरिया, इस एरिया को काफ़ी एंजॉय करते हैं, ठीक है। क्योंकि मतलब एरिया बहुत खूबसूरत इलाका है, बहुत खूबसूरत इलाका है, ठीक है जी। और सैर सयाहत के लिए बहुत ज़बरदस्त इलाका है। हम जाते हैं, आपको थोड़ा सा व्यू भी दिखाते हैं, ठीक है जी। ये नज़ारे आप देख सकते हैं। हम काफ़ी ऊंचाई पे इधर आए हुए हैं, ठीक है जी। बहुत ज़बरदस्त एरिया यहाँ का। नीचे आप लोगों के छोटे छोटे गांव भी नज़र आ रहे हैं। अच्छा जी, आगे हम जाते हैं, आपको टनल का जो साइड है वो भी आपको दिखाते हैं। बहुत खूबसूरत इलाका है यहाँ का, सरसब्ज पहाड़ यहाँ पे मौजूद है जी। अच्छा जी, ये आप देख सकते हैं, क्योंकि आप देख भी सकते हैं, ये टनल है यहाँ का, मलकंड एरिया ही है जगह। अच्छा जी, ये आप देख सकते हैं, ठीक है। और टनल भी मौजूद है, गाड़ियाँ भी आती हैं, मतलब बहुत काफ़ी लोग भी इधर आते हैं एंजॉय करने के लिए, ठीक है जी। और ये मतलब दुकान भी यहाँ पे मौजूद है, अगर कोई चीज़ जिसने लेनी हो, चाहे जूस वगैरह, मतलब बिस्किट वगैरह, जिसने भी वो चीज़ कोई चीज़ लेनी हो मतलब खाने के लिए, वो यहाँ से ले सकते हैं। अच्छा दोस्तों, तो मेरा कैमरामैन आपको टनल भी दिखाएगा, और आप टनल का जो ऊपर छत है वो भी आपको दिखाएगा जी, वो आप देख सकते हैं जी। अक्सर लोग जितने भी इधर आते हैं टनल पे, जब एंटर होते हैं तो यहाँ पे चीख वगैरह मारते हैं क्योंकि मतलब यहाँ पे बिल्कुल लाउड सी आवाज़ निकलती है यहाँ का। और अक्सर मतलब जो ईद उल फितर या ईद उल अज़हा हो या 14 अगस्त का, जित मतलब इस तरह के जो मौके हो, यहाँ पे मतलब काफ़ी लोग इधर आते हैं एंजॉय करने के लिए, काफ़ी सैर सयाहत के लिए यहाँ पे लोग आते हैं, एंजॉय करते हैं। आप भी देख सकते हैं जी। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की छोटी सी वीडियो, ठीक है। आपसे दरख्वास्त है कि प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को Hey लाइक there. करें, शेयर करें, Subscribe to my और channel प्लीज़ चैनल को and जिसने also press सब्सक्राइब this नहीं किया bell तो वो icon. चैनल को भी सब्सक्राइब करें। अगली वीडियो में प्लीज़ इंशाल्लाह आप लोगों से फिर मुलाकात होगी, हमारे साथ रहिए जी। अल्लाह हाफिज़।